Bismillahirrahmanirrahim and assalamu alaikum to all of you. Today we are in lecture number 13. Aaj basically jo hum chapter discuss kar rahe honge, that is chapter number 7, customer driven marketing strategy. Last lecture ke andar bhi yahi chapter humne start kiya tha, aaj usi ki continuation hai, usi ko aage jo hai wo leke continue kar rahe honge. So today we will discuss about customer driven marketing strategies. ये शुरू में भी मैंने बताया था कि customer driven क्यों बोला जाता है, because customer driven means customer oriented. When we are moving towards marketing strategy, we have to make all the strategies and policies according to the customers, for the customers, in favor of customers. So that's why this name is customer driven marketing strategies. And why we are going to make or create marketing strategies? We are creating value for targeted customers. So in this chapter and last lecture as well, we have discussed the four basic strategies in customer driven marketing strategies. The four basic strategies were market segmentation, market targeting, market differentiation and market positioning. Today we are going to move forward with the market segmentation. In last lecture we have discussed market segmentation, that market segmentation is the process that companies use to divide large heterogeneous markets into small homogeneous markets that can be reached more efficiently and effectively with the products and services that match their unique needs. So isko humne discuss kiya tha ki market segmentation simply is to divide the markets into subsets or groups or parts or divisions of homogeneous nature. Kyunki market is of heterogeneous nature, so we have to divide market into homogeneous nature of small groups. So market segmentation के बारे में हमने कहा था कि जब हमने divide करना है तो obviously segmentation consumer markets की भी हो सकती है, business markets की भी हो सकती है, segmentation of international markets भी हो सकती है. ये तीनों तरह की markets की जो वो segmentation हो सकती है, जो हमने last lecture के अंदर discuss किया था. फिर last lecture के अंदर ही हमने consumer markets की सारी की सारी टाइप्स को डिस्कस किया था, दैट सेगमेंटेशन ऑफ कंज्यूमर मार्केट्स इज ऑफ फोर टाइप्स. द वन वाज जियोग्राफिक सेगमेंटेशन, देन डेमोग्राफिक सेगमेंटेशन, देन साइकोग्राफिक सेगमेंटेशन एंड देयर वाज बिहेवियरल सेगमेंटेशन. सो दीज वर बेसिकली द टाइप्स ऑफ कंज्यूमर मार्केट सेगमेंटेशन. टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस द segmentation of business markets and segmentation of international markets, and as well as we will discuss today the requirements for effective segmentation. This is basically the agenda of today's discussion or lecture. So moving forward with the segmentation, so first of all I will talk about using multiple segmentation basis. क्योंकि होता क्या है कि जब हमने कंज्यूमर मार्केट सेगमेंटेशन की बात की थी तो वहां पे हमने चार कैटेगरीज को डिफाइन किया था, जो कि अभी मैंने रिपीट भी की है, जियोग्राफिक सेगमेंटेशन, डेमोग्राफिक सेगमेंटेशन, साइकोग्राफिक सेगमेंटेशन एंड बिहेवियरल सेगमेंटेशन. बाज दफा ऐसा भी होता है कि हमें एक से ज्यादा कैटेगरीज को ऑप्ट करना पड़ता है, जिसको बोला जाता है मल्टीपल सेगमेंटेशन. ठीक है, ये कंज्यूमर मार्केट्स के अंदर ही होता है. सो मल्टीपल सेगमेंटेशन क्या है, इज टू यूज टू आइडेंटिफाई स्मॉलर बेटर डिफाइंड टारगेटेड ग्रुप्स. कि आप मजीद नैरो डाउन करने के लिए, बेटर डिफाइन करने के लिए, कस्टमर तक पहुंचने के लिए, टारगेटेड ग्रुप्स को आइडेंटिफाई करने के लिए हम क्या करते हैं कि हम मजीद जो वो उनको क्लासीफाई कर देते हैं, हम डिफरेंट और मल्टीपल ग्रुप्स को जो है वो आइडेंटिफाई कर लेते हैं, जिसे क्या बोला जाता है मल्टीपल सेगमेंटेशन.
मतलब ये इसको सिंपल करके अगर मैं कहूँ तो हम ये कह सकते हैं कि हम एक से ज्यादा टाइप की जो वो सेगमेंटेशन कैटेगरीज को यूज कर रहे हैं एट द सेम पॉइंट। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपके सामने एक एग्जाम्पल दी गई है जियो डेमोग्राफिक। अब बेसिकली जियो डेमोग्राफिक के अंदर दो कैटेगरीज को मिक्स किया गया, एक जियोग्राफिक सेगमेंटेशन और एक डेमोग्राफिक सेगमेंटेशन। अब इससे क्या होगा कि जियोग्राफिक मीन जमीनी एतबार से जो आपकी डिवीजन थी, जो एरिया वाइज डिवीजन थी, उसको भी साथ एडअप किया जा रहा है विद द डेमोग्राफिक सेगमेंटेशन। सो हेयर इज एन एग्जाम्पल ऑफ मल्टी वेरिएबल सेगमेंटेशन, जिसके अंदर ज्यादा वेरिएबल सेगमेंट्स जो है वो यूज हुए हैं, दैट डिवाइड्स ग्रुप्स इनटू कंज्यूमर लाइफस्टाइल पैटर्न्स। सो इसी तरह जो है वो फॉर इंस्टेंस जैसे जियो डेमोग्राफिक की एग्जाम्पल दी गई है, सो ऐसे ही जो वो जियो साइकोग्राफिक सेगमेंटेशन हो सकती है। इनकम और जो वो जियोग्राफिक, ये दोनों को इकट्ठा किया जा सकता है। सो मल्टीपल सेगमेंटेशन बेसिकली है ही ये कि आपने जो वो अपने मुख्तलिफ किस्म की सेगमेंटेशन को जो है वो ऑप्ट करना है फॉर योर सिलेक्शन ऑफ कस्टमर। क्योंकि सेगमेंटेशन है ही इसीलिए कि आप मार्केट को डिवाइड कर रहे हैं, क्योंकि इसी डिवीजन से आप क्या करेंगे, आप बेसिकली चूज करने जा रहे हैं, आइडेंटिफाई करने जा रहे हैं अपने कस्टमर्स को। सो इसलिए टू आइडेंटिफाई द कस्टमर इज वेरी मच इम्पोर्टेंट इन मार्केटिंग। So, इसलिए सबसे पहले आपने मार्केट सेगमेंटेशन को डिस्कस किया है इन चार स्ट्रेटेजीज के अंदर। सो सेगमेंटेशन ऑफ कंज्यूमर मार्केट्स हमने डिस्कस कर ली है यहाँ तक। इससे आगे हम अभी बात करेंगे बेसिकली सेगमेंटेशन ऑफ इंटरनेशनल मार्केट्स। सेगमेंटेशन ऑफ इंटरनेशनल मार्केट्स की भी चार कैटेगरीज हैं। इसके अलावा भी कई सारी कैटेगरीज हो सकती हैं, लेकिन जो मेजर फोर हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे फॉर एग्जांपल जियोग्राफिक लोकेशंस हैं, इकोनॉमिक फैक्टर्स हैं, पॉलिटिकल और लीगल फैक्टर्स हैं, इसी तरह कल्चरल फैक्टर्स हैं। मैं अगर आपको जो है वो इसकी थोड़ी डिटेल के अंदर हम जाएं तो हम इसको जो है वो नोट से भी देख सकते हैं, आपके नोट्स के अंदर भी इसको जो है वो मैंने डिफाइन किया हुआ है। सो सेगमेंटेशन ऑफ इंटरनेशनल मार्केट्स को जब एलैबोरेट किया जाता है, फॉर एग्जांपल द फर्स्ट वन इज जियोग्राफिक सेगमेंटेशन। अगेन कॉन्सेप्ट इज सेम एज कंज्यूमर मार्केट सेगमेंटेशन। जैसे कंज्यूमर मार्केट के अंदर जियोग्राफिक सेगमेंटेशन थी, तो जो वहां पे डेफिनेशन थी यहाँ पे भी वही है फॉर द इंटरनेशनल मार्केट्स। क्योंकि जियोग्राफिक का मतलब ये है कि आपने लोकेशन और रीजन और अर्थ और स्पेस और सिटीज और डिवीजन इस तरह के एतबार से, मींस बाय अर्थ आप जो वो डिवीजन कर रहे हैं, ठीक है। सो यहाँ पे भी इंटरनेशनल मार्केट में जियोग्राफिक लोकेशन फिर क्या होंगी कि जैसे फॉर एग्जांपल अक्रॉस द बॉर्डर कंट्रीज हैं, एक दूसरे से जो वो कनेक्शंस होते हैं, सो वो एक मार्केट कंसीडर की जाती है। जैसे फॉर एग्जांपल जियोग्राफिक सेगमेंटेशन की एक एग्जांपल आपको दे देता हूँ। जैसे हम बोलते हैं जी एशिया की मार्केट। अब एशिया की मार्केट से क्या मुराद है कि एशिया के अंदर पाकिस्तान, इंडिया, श्रीलंका, बांग्लादेश, ये जितने भी कंट्रीज आ रहे हैं ये सारे एशिया के कंट्रीज हैं। जियोग्राफिक सेगमेंटेशन के अतबार से हमने उन्हें एशिया को अलग से डिवाइड कर दिया। इसी तरह यूरोप के 29 जो कंट्रीज हैं उनको अलग से डिवाइड कर दिया कि ये यूरोप के कंट्रीज हैं। इसी तरह जो है वो ऑस्ट्रेलिया को अलग से कर दिया क्योंकि उसकी अपनी जो वो स्टेट्स हैं। सो इसी तरह अरब एमिरेट्स जो हैं वो कुछ जो वो अरब कंट्रीज हैं। सो अकॉर्डिंग टू द जियोग्राफिक लोकेशन हमने जो वो कंट्रीज को डिवाइड कर दिया कि ये जो वो शेंजन कंट्रीज हैं, ये जो है वो आपके एशियन कंट्रीज हैं, ठीक है जी। सो इस तरह से करके हमने ये जियोग्राफिक लोकेशंस के अतबार से हमने बेसिकली डिवाइड क्या किया, हमने मार्केट्स बना दी। अब एशिया की एक मार्केट है कि ये एशिया किसी भी बिजनेस पर्पस के लिए, ये एशियन मार्केट की पर्सपेक्टिव या उनकी नीड, ये बेसिकली होता कैसे है, क्योंकि सेगमेंटेशन हमने शुरू में कहा था कि सेगमेंटेशन जहाँ पे यूनिक नीड्स और कॉमन नीड्स होते हैं उस ग्रुप को हम इकट्ठा कर देते हैं। अब एशियन कल्चर थोड़ा डिफरेंट है,
इसको हम एक जो वो मार्केट कंसीडर कर लेंगे, इसी तरह यूरोप की मार्केट, यूरोप की प्रेफरेंसेस, यूरोप की जो वो नीड्स डिफरेंट हैं, सो उनको हम यूरोप के अंदर डिवाइड कर देंगे। इसी तरह मिडल ईस्ट है आपके, और जो वो डिफरेंट कंट्रीज हैं। ये हमने क्या किया, अकॉर्डिंग टू द जियोग्राफिक सेगमेंटेशन हमने मार्केट्स को डिवाइड किया, और ये कौन सी कंट्रीज यूज करेंगी जो अक्रॉस द बॉर्डर्स भी काम कर रही होती हैं, जो मल्टीनेशनल कंपनीज हैं जो अक्रॉस द बॉर्डर भी अपना बिजनेस जो वो रन कर रहे होते हैं, जैसे नेस्ले है, जैसे यूनिलीवर है, जैसे कोलगेट है, जैसे जो वो प्रॉक्टर एंड गैम्बल है, ये सारी कंपनीज जो अक्रॉस द बॉर्डर्स भी काम कर रही होती हैं, ऑब्वियसली वो उस हिसाब से जो है वो क्या कर रहे होते हैं कि मार्केट सेगमेंटेशन कर रहे होते हैं। सो द फर्स्ट वन वॉज जियोग्राफिक, द सेकेंड वन इज इकोनॉमिक फैक्टर्स। ये इकोनॉमिक फैक्टर्स को एक्सप्लेन करने से पहले आपको एक चीज जो है वो बता दूं कि आप बॉल पॉइंट और जो वो रजिस्टर पास रखिएगा, ताकि आप जो वो कॉन्सेप्ट को अंडरस्टैंड कर सकें और उसको नोट डाउन किया करें और जो वो क्वेश्चन को हाईलाइट किया करें। द सेकेंड डिविजन इज इकोनॉमिक फैक्टर्स, कि आप सेगमेंटेशन कर सकते हैं इकोनॉमिक फैक्टर्स की बेस पे भी। जैसे वहां पे कंज्यूमर मार्केट के अंदर डेमोग्राफिक था, जिसके अंदर ऑब्वियसली इनकम और इकोनॉमिक आता है फॉर द पर्सनल रीजन, यहाँ पे इकोनॉमिक फैक्टर्स कौन से हैं? इकोनॉमिक फैक्टर्स लाइक पॉपुलेशन, इनकम और लेवल ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट, मीन्स कि ये वो वाले फैक्टर्स हैं जो कंट्री के साथ जो आपके रिलेटेड हैं। कि फॉर एग्जांपल जो वो आबादी कितनी है इस कंट्री की, देन इसी तरह जो है वो इनकम लेवल लोगों का क्या है, मीन्स पर कैपिटा इनकम क्या है, देन इसी तरह लेवल ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट, जिसे आप इकोनॉमिक ग्रोथ भी बोल सकते हैं, कि वो कितनी जा रही है। अब इसका ताल्लुक क्या है इन इकोनॉमिक फैक्टर्स का, ये जो इकोनॉमिक वेरिएबल्स हैं इनका ताल्लुक क्या है सेगमेंटेशन के साथ? बेसिकली आप डिवाइड कर रहे होते हैं अकॉर्डिंग टू द बाइंग पावर ऑफ द कस्टमर्स, क्योंकि बाइंग पावर और परचेजिंग पावर के हिसाब से आप प्रोडक्ट ऑब्वियसली जो वो भेजेंगे ना मार्केट के अंदर। अगर आप बहुत ज्यादा जो वो कॉस्ट रख देंगे फॉर एग्जाम्पल अपनी प्रोडक्ट की, या उसको बहुत कॉस्टली बना देंगे कि जो वहां की मार्केट के लोग परचेज ही ना कर सकें, तो देन भी गलत हो जाएगा। या अगर बहुत सस्ती रख देंगे, अगर उन वहां के लोगों की जो वो परचेजिंग पावर ज्यादा है, तो फिर भी ऑब्वियसली जो वो गड़बड़ हो जाएगी। सो इस वजह से इकोनॉमिक फैक्टर्स ऑफ दैट कंट्री, इनको स्टडी करना, और जितने भी इकोनॉमिक फैक्टर्स हैं, वहाँ की पॉपुलेशन, वहाँ के इनकम लेवल ऑफ द पॉपुलेशन, देन इसी तरह जीडीपी ग्रोथ रेट, मार्केट ट्रेंड्स, ठीक है, मार्केट के अंदर इन्वेस्टमेंट्स, देन इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट्स, ये कई तरह से जो है वो इसको देखा जाता है कि इकोनॉमिक फैक्टर्स ये फेवरेबल हैं या अनफेवरेबल हैं। उन इकोनॉमिक फैक्टर्स को भी ऑब्वियसली आपने सेगमेंटेशन करते हुए, ये फॉर द इंटरनेशनल मार्केट मैं बात कर रहा हूँ, इंटरनेशनल मार्केट के अंदर ऑब्वियसली आपने देखना है। तीसरी जो टाइप है यहाँ पे सेगमेंटेशन ऑफ इंटरनेशनल मार्केट के अंदर, उसके अंदर है पॉलिटिकल एंड लीगल फैक्टर्स। अब पॉलिटिकल एंड लीगल फैक्टर्स ये लास्ट टाइम भी मैंने बताए थे जब हम इन्वायरमेंट के चैप्टर की बात कर रहे थे, तो वहां पे हमने इनको डिस्कस किया था। क्योंकि पॉलिटिकल और लीगल फैक्टर्स क्या होते हैं बेसिकली, इसके अंदर स्टेबिलिटी ऑफ द गवर्नमेंट, ये एक सबसे बड़ा इशू होता है। देन इसी तरह मॉनेटरी रेगुलेशंस, जैसे आपके फॉर एग्जांपल टैक्स लॉज हैं, आपकी जो वो एफबीआर है, आपका रेवेन्यू डिपार्टमेंट है, सो उनकी जितनी भी रेगुलेशंस हैं, सो इसी तरह जो वो इम्पोर्ट और एक्सपोर्ट्स के जो लॉज हैं, ये वो वाले जो वो फैक्टर्स हैं जो पॉलिटिकल और लीगल फैक्टर्स के साथ जो वो इनका कंसर्न है। इसी तरह अमाउंट ऑफ ब्यूरोक्रेसी के साथ जो वो इसका कनेक्शन है। सो ये वो वाले फैक्टर्स हैं, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने वन बाय वन बता देता हूँ, स्टेबिलिटी ऑफ गवर्नमेंट जो वो क्या रोल प्ले करती है, कि जैसे फॉर एग्जांपल स्टेबल गवर्नमेंट्स हैं, स्मूथ कन्वर्जन ऑफ गवर्नमेंट्स हो रही है, तो क्या होता है कि ऑब्वियसली वहां पे बिजनेस इन्वायरमेंट ज्यादा बेहतर होगा, तो उस हिसाब से आप जो वो मार्केट को सर्व ज्यादा एफिशिएंटली कर सकते हैं। इसी तरह मॉनेटरी रेगुलेशंस के अंदर, जैसे मैंने बताया टैक्स लॉज, टैक्स रिबेट्स, देन इसी तरह एफबीआर, रेवेन्यू,
ये सारे रेगुलेशंस जो है वो अगर बेहतर हैं तो ऑब्वियसली वहां पे बिजनेस इन्वायरमेंट या ईज ऑफ डूइंग बिजनेस जो है वो अच्छा होगा। यानी इसी तरह अमाउंट ऑफ ब्यूरोक्रेसी का मतलब क्या है कि वहाँ की ये ब्यूरोक्रेसी बेसिकली हुकूमत रन कर रही होती है, आपकी जो गवर्नमेंट है ये ब्यूरोक्रेसी की बेस पे चल रही होती है। जब ऑब्वियसली अमाउंट ऑफ ब्यूरोक्रेसी का कनेक्शन होगा स्मूथ कन्वर्जन या स्मूथ कंडक्ट ऑफ गवर्नमेंट के साथ, सो बेसिकली ओवरऑल क्या है कि आपकी पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है कंट्री के अंदर या इनस्टेबिलिटी है या डिस्टेबिलिटी भी इसको कह सकते हैं। सो इन सिचुएशंस के अंदर आपका जो वो ऑब्वियसली मार्केट कंडीशंस डिफरेंट होंगी, सो उस हिसाब से भी मार्केट को जो वो डिवाइड किया जाता है। देन द फोर्थ वन इज कल्चरल फैक्टर्स। कल्चरल वहां पे हमने कंज्यूमर बिहेवियर वाले चैप्टर के अंदर कल्चरल फैक्टर्स पढ़े थे, कौन कौन से ऐसे थे जैसे लैंग्वेज है, रिलीजन है, वैल्यूज हैं, एटीट्यूड्स हैं, कस्टम्स हैं, बिहेवियर पैटर्न्स हैं, ये सारे कल्चरल फैक्टर्स हैं, सोशो कल्चरल फैक्टर्स भी ने आप बोल सकते हैं। सो इन एतबार से अब कल्चरल फैक्टर्स की एग्जाम्पल क्या है, फॉर एग्जाम्पल अगर आप देखें कि लैंग्वेज की बात की जाए, कुछ इंग्लिश कंट्रीज हैं जहाँ जहाँ पे प्योर इंग्लिश बोली जाती है, जैसे इंग्लैंड है, कनाडा है, और कई सारे कंट्रीज हैं जहाँ पे इंग्लिश लैंग्वेज बोली जाती है। देन इसी तरह अरब कंट्रीज हैं, अरब कंट्रीज के अंदर अरबी बोली जाती है, सऊदी अरेबिया है, दुबई है, मस्कत है, ओमान है। अब क्या होता है कि जब हम लैंग्वेज की बात करते हैं, रिलीजन की, वैल्यूज की, एटीट्यूड्स की, जितने भी ये कल्चरल फैक्टर्स हैं, इन एतबार से क्या होता है कि आप मार्केट को इंटरनेशनली डिवाइड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे अरब लैंग्वेज है तो वहां का कल्चर डिफरेंट होगा, अरब कल्चर ही डिफरेंट होगा एज कंपेयर टू एशियन कल्चर। अब वो क्या होगा कि वहां के कल्चरल जितने भी नॉर्म्स हैं, आपके रिलीजन, लैंग्वेजेस, वैल्यूज, एटीट्यूड्स, कस्टम्स, बिहेवियरल पैटर्न्स ऑफ अरब कंट्रीज, इन सब की अगर बात करें तो वो ऑब्वियसली डिफरेंट होंगी। आप उस कल्चर के अतबार से जो है वो प्रोडक्ट्स बना सकते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल वहां पे जो वो मर्द भी इवन वो अबाया पहनते हैं, व्हाइट कलर का पूरे का पूरा जुब्बा जिसे बोला जाता है, सऊदी जुब्बा, अरबी जुब्बा जिसे बोलते हैं, और इसी तरह जो वो वहां पे जो वो सर को इवन मर्द भी जो है वो रुमाल से ढांपते हैं। ये वहां का कल्चर है। इसी तरह जो वो हमारे पाकिस्तान के अंदर या एशिया के अंदर डिफरेंट कल्चर है या यूरोप के अंदर डिफरेंट कल्चर है। सो अकॉर्डिंग टू दीज कल्चरल फैक्टर्स आपकी इंटरनेशनल मार्केट्स को डिवाइड किया जा सकता है। सो ओवरऑल हमने अभी तक जो डिस्कस किया कि सेगमेंटेशन ऑफ इंटरनेशनल मार्केट्स इज बेसिकली वेरी मच सिमिलर टू कंज्यूमर मार्केट सेगमेंटेशन। जैसे वहां पे जियोग्राफिक, डेमोग्राफिक, साइकोग्राफिक और बिहेवियरल सेगमेंटेशन थी, वैसे ही यहाँ पे भी जियोग्राफिक सेगमेंटेशन है, इकोनॉमिक फैक्टर्स हैं, पॉलिटिकल एंड लीगल फैक्टर्स हैं और कल्चरल फैक्टर्स हैं। सो ये थी बेसिकली आपकी सेगमेंटेशन ऑफ इंटरनेशनल मार्केट्स। दूसरी जो हम बेसिकली डिस्कस करने जा रहे हैं आज के लेक्चर के अंदर वो है सेगमेंटेशन ऑफ बिजनेस मार्केट्स। कि आपने अभी जो हमने डिस्कस किया ये इंटरनेशनल मार्केट्स की थी, सबसे इससे पहले पिछले लेक्चर के अंदर हमने सेगमेंटेशन ऑफ कंज्यूमर मार्केट से डिस्कस किया। आज हम बेसिकली जो डिस्कस करने जा रहे हैं दैट इज आज अभी जो तीसरे नंबर पे हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं दैट इज सेगमेंटेशन ऑफ बिजनेस मार्केट्स। सो बिजनेस मार्केट्स क्या होती हैं? बेसिकली जहाँ पे B2B कॉन्सेप्ट होता है। कंज्यूमर मार्केट्स कौन सी थी? जहाँ पे B2C कॉन्सेप्ट था, कि आप बिजनेस टू कंज्यूमर जो वो जहाँ पे कॉन्सेप्ट अप्लाई कर रहे हैं। और इंटरनेशनल तो वैसे ही अक्रॉस द बॉर्डर्स की बात होती है कि दूसरे कंट्रीज के अंदर या बॉर्डर से उस पार जो वो हमने कैसे स्ट्रेटजीज बनानी है। बिजनेस मार्केट प्योरली बिजनेस टू बिजनेस होता है, ये इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स के लिए होता है। इसकी भी सेगमेंटेशन जब की जाती है तो इसकी डिटेल के अंदर मैं अगर जाऊं तो बेसिकली क्या होता है कि आपकी ये बिजनेस टू बिजनेस मार्केट्स की डिवीजन की जाती है, ग्रुप्स बनाए जाते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल
क्या होता है, इट इज बेसिकली डिविजन, बिजनेस मार्केट्स की डिविजन है ऑन सिमिलर नीड्स, कि आप सिमिलर नीड्स और बाइंग बिहेवियर्स को देख के आप क्या करते हैं कि आप जो है वो ग्रुप्स के अंदर डिवाइड कर देते हैं। सो इसकी अगर हम डिटेल को के अंदर जाएं तो हम देख सकते हैं कि सेम इसकी जो सेगमेंटेशन ऑफ बिजनेस मार्केट्स है वो भी कंज्यूमर मार्केट से काफी हद तक जो है वो कई सारे वेरिएबल्स जो है वो उसमें मिलते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल द फर्स्ट वेरिएबल ऑफ सेगमेंटेशन ऑफ बिजनेस मार्केट दैट इज डेमोग्राफिक्स। सो डेमोग्राफिक्स वैसे ही हैं जैसे फॉर एग्जांपल वहां पे थे कंज्यूमर बिहेवियर के अंदर। देन इसी तरह सेकेंड फैक्टर इज ऑपरेटिंग वेरिएबल्स, then purchasing approaches, then situational factors, then last one is personal characteristics. So ये वो वाली characteristics हैं except three जो आपके ये बीच वाले हैं तीनों, operating variables, purchasing approaches और situational factors, इनको मैं explain कर देता हूँ। बाकी almost वही factors हैं जो consumer behavior के अंदर थे, consumer market segmentation के अंदर थे। सो फर्स्ट वन की बात कर लेते हैं, दैट इज ऑपरेटिंग वेरिएबल्स। अब ये ऑपरेटिंग कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं कि या ऑपरेटिंग वेरिएबल्स कौन से होते हैं कि जिसके अंदर बेसिकली फंक्शंस, ये फंक्शनैलिटी की बात हो रही है कि आपकी जो ऑपरेशंस हैं, डे टू डे ऑपरेशंस हैं बिजनेस मार्केट के, उसके अकॉर्डिंगली जो वो ऑपरेटिंग वेरिएबल्स को देखा जाता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल एक इंडस्ट्री है आपकी जी बैंक्स हैं, एक इंडस्ट्री है आपकी एजुकेशन जिसके अंदर स्कूल्स एंड कॉलेजेस आते हैं, एक इंडस्ट्री है आपकी जो वो प्रोडक्शन ऑफ ऑटोमोबाइल्स, ठीक है। इसी तरह आपकी एक इंडस्ट्री है फॉर एग्जाम्पल फैशन की, वेयर की। सो आप इन इंडस्ट्रीज के अंदर अगर आप देखेंगे तो ऑपरेटिंग जो फंक्शन कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो बैंक्स के अंदर, चाहे वो बैंक अल्फा है या फिर एमसीबी है या फिर नेशनल बैंक है, ऑपरेटिंग फंक्शंस जो है वो, ऑपरेटिंग कैरेक्टरिस्टिक्स जो है वो ऑलमोस्ट सेम होंगी, ठीक है, मिलती जुलती होंगी। ऑब्वियसली वेरी भी कर सकती हैं, वहां पे कई सारे वेरिएबल्स वेरी भी कर सकते हैं, लेकिन अप्रोच ऑलमोस्ट सिमिलर होगी। इसी तरह ऑटोमोबाइल सेक्टर है तो चाहे वो होंडा की गाड़ियां बना रहे हैं या फिर टोयोटा की गाड़ियां बन रही हैं, उनकी जो वो सिमिलैरिटी पाई जाती है। सो बेसिकली ग्रुप्स के अंदर डिवाइड करने का मकसद ये होता है कि जो सिमिलैरिटी है उसको हम यूज कर सकें, एक ही जैसी कुछ चीजें जो हम बना सकते हैं लोगों के लिए, एक ही ग्रुप के लिए, उसको हम कंबाइन कर सकें। सो बिजनेस मार्केट्स को डिवाइड करने के लिए जो वो ऑब्वियसली जो वो ऑपरेटिंग वेरिएबल्स को भी देखा जाता है कि ऑपरेटिंग फंक्शनैलिटीज जो वो इसकी जो वो कैसे सिमिलर है। मैंने आपको एग्जांपल दी जैसे बैंक्स इंडस्ट्री है, जैसे आपकी ऑटोमोबाइल सेक्टर है, जैसे एजुकेशन है, जैसे फैशन है, सो इसी तरह क्लॉथ्स है। सो जितनी भी इंडस्ट्रीज हैं, क्योंकि ये बी टू बी कॉन्सेप्ट है, इट इज बिजनेस मार्केट सेगमेंटेशन, सो ऑपरेटिंग वेरिएबल्स के अकॉर्डिंगली भी आप बिजनेस मार्केट की सेगमेंटेशन कर सकते हैं। देन इसी तरह परचेजिंग अप्रोचेस, परचेजिंग अप्रोचेस क्या होती हैं, बेसिकली बाइंग मेथड्स आप कह सकते हैं, दैट हाउ यू आर गोइंग टू परचेज। जैसे फॉर एग्जांपल कुछ जो वो इंडस्ट्रीज के अंदर आपकी जो वो परचेजिंग अप्रोच कैसे होती है कि आप बिडिंग प्रोसेस के थ्रू, जैसे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स हैं तो वहां पे परचेजिंग कैसे होगी कि वो बिडिंग के थ्रू जो वो परचेजिंग कर रहे होते हैं कि बिड करवाते हैं, पहले लोएस्ट रेट कोटेशंस लेते हैं, उनमें से उन कोटेशन में से जो सबसे लोएस्ट रेट होता है उसको जो वो पिक करके उसके ऊपर परचेज कर लिया जाता है। लेकिन कुछ जो जैसे प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन हैं तो वहां पे जो वो आपने परचेजिंग ऑफिसर रखा होता है। सो अब क्या होगा कि ये परचेजिंग अप्रोचेस के अतबार से ऑब्वियसली ये एक अलग ग्रुप बन जाएगा। अब जैसे मैंने डिफरेंट इंडस्ट्रीज की एग्जाम्पल दी आपको, बैंक्स की, फैशन की, वेयर की, क्लॉथ की, इसी तरह एजुकेशन की, तो अप्रोचेज ऑब्वियसली सबके अंदर डिफरेंट होंगी और एक ग्रुप के अंदर ऑलमोस्ट सिमिलर होंगी। जैसे फॉर एग्जांपल बैंक्स की बैंक परचेजिंग अप्रोचेज ऑलमोस्ट सिमिलर होंगी, इसी तरह जो वो आपकी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स, देन इसी तरह क्लॉथ। सो इनको हम फिर जो वो परचेजिंग अप्रोचेज के एतबार से, अब परचेजिंग क्यों,
कि कुछ के अंदर आपने रॉ मटेरियल परचेज करना होता है, कुछ के अंदर आपने फिनिश गुड्स परचेज करनी होती है। सो वो जो परचेजिंग है, ऑब्वियसली परचेजिंग अच्छी होगी तो आगे सेल अच्छी होगी, क्योंकि आपने बिजनेस टू बिजनेस कॉन्सेप्ट के अंदर खुद यूज नहीं करना, आपने आगे बेचना है, परचेज भी करना है लेकिन आगे सेल भी करना है। सो परचेजिंग अप्रोचेस भी डिफाइन करेंगी आपके इस ग्रुप को। सो इस वजह से सेगमेंटेशन अकॉर्डिंग टू परचेजिंग अप्रोचेस भी हो सकती है। लास्ट वन है जी सिचुएशनल फैक्टर्स, के कुछ ऐसे सिचुएशनल फैक्टर्स होते हैं जो आपके बिजनेस मार्केट्स में जो एट द स्पॉट, जैसे फॉर एग्जांपल कई सारे फैक्टर्स जो है वो इफेक्ट कर जाते हैं बिजनेस टू बिजनेस मार्केट्स को, जैसे आपकी स्टॉक एक्सचेंज सिचुएशन है, आपकी बिजनेस इन्वायरमेंट कंसर्न्स हैं, और कई सारे फैक्टर्स हो सकते हैं सिचुएशनल फैक्टर्स, वेदर हो सकता है इवन जो आपके नेचुरल फैक्टर है। सो कई सारी सिचुएशंस के अंदर आपका जो वो ऑब्वियसली वहां पे जो वो उसके अंदर अलग से जो वो हो सकती है। सो सिचुएशनल फैक्टर्स के अकॉर्डिंगली भी जो वो आप डिविजन कर सकते हैं। सो दीज वर बेसिकली करेक्टरिस्टिक्स अकॉर्डिंग टू दी बिजनेस टू बिजनेस मार्केट्स, के आप जो है वो बिजनेस मार्केट की सेगमेंटेशन भी जो वो कर सकते हैं डेमोग्राफिक्स के अतबार से, ऑपरेटिंग वेरिएबल्स के हिसाब से, परचेजिंग अप्रोचेस के अतबार से, सिचुएशनल फैक्टर्स या फिर जो वो पर्सनल करेक्टरिस्टिक्स के अतबार से। सो ये थी बेसिकली पर्सनल करेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं, बेसिकली ऑर्गेनाइजेशन की पर्सनल करेक्टरिस्टिक्स। सो बेसिकली जो सबसे बड़ी इन सारों को अगर मैं इकट्ठा कर लूं और मैं कहना चाहूं कि ये सारे फैक्टर्स को मैं सम अप करना चाहता हूं, तो हम ये कह सकते हैं कि बिजनेस मार्केट की जो सेगमेंटेशन है उसे इंटर मार्केट सेगमेंटेशन भी बोला जाता है, क्योंकि इट डिवाइड्स कंज्यूमर इनटू ग्रुप्स विद सिमिलर नीड्स एंड बाइंग बिहेवियर इवन दो दे आर लोकेटेड इन डिफरेंट कंट्रीज। क्योंकि हम यहाँ पे बेसिकली मार्केट्स के आपस में ग्रुप बना रहे होते हैं, बिजनेसेस के जो है वो आपस में ग्रुप्स बना रहे होते हैं, क्योंकि इसमें इवन कुछ अगर ऑर्गेनाइजेशन किसी दूसरे कंट्रीज के अंदर भी जो है वो एग्जिस्ट करती हैं, तो ऑब्वियसली अगर आपके वो ग्रुप के अंदर फॉल कर रही हैं या सिमिलैरिटी ऑफ नीड्स के अंदर फॉल कर रही हैं, तो वो ऑब्वियसली उसी ग्रुप के अंदर होंगी। सो यहाँ पे सेगमेंटेशन ऑफ बिजनेस मार्केट के अंदर इंटर मार्केट सेगमेंटेशन होती है। सो बिजनेस मार्केट सेगमेंटेशन के अंदर हमने इसकी जो टाइप्स को डिस्कस किया, उसके अंदर कौन कौन सी टाइप्स थी आपकी, द फर्स्ट वन वॉज बेसिकली आपकी जो फैक्टर्स थे अकॉर्डिंग टू दी डेमोग्राफिक्स, देन इसी तरह ऑपरेटिंग वेरिएबल्स, देन परचेजिंग अप्रोचेस, देन सिचुएशनल फैक्टर्स, एंड द लास्ट वन वॉज पर्सनल करेक्टरिस्टिक्स। और इसी तरह फिर इंटर मार्केट सेगमेंटेशन की हमने बात की, इंटर मार्केट सेगमेंटेशन को आप क्रॉस मार्केट सेगमेंटेशन भी बोल सकते हैं। क्रॉस मार्केट सेगमेंटेशन मीन्स फॉर्मिंग सेगमेंट्स ऑफ कंज्यूमर हु हैव सिमिलर नीड्स एंड बाइंग बिहेवियर इवन इफ दे आर लोकेटेड इन डिफरेंट कंट्रीज। सो ये था आपका फर्स्ट बिजनेस टू बिजनेस मार्केट सेगमेंटेशन। जो लास्ट हमारा आज का एजेंडा था इस लेक्चर के अंदर, वो ये था जी, लास्ट पॉइंट ये था हमारा रिक्वायरमेंट्स फॉर द इफेक्टिव सेगमेंटेशन, इस इफेक्टिव सेगमेंटेशन की क्या क्या रिक्वायरमेंट्स होती हैं। सो यहाँ पे हमारा फिर सेगमेंटेशन का पोर्शन जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। इफेक्टिव सेगमेंटेशन करते हुए चाहे वो कंज्यूमर मार्केट्स के अंदर है या बिजनेस मार्केट है या इंटरनेशनल मार्केट है, ये सब के अंदर एप्लीकेबल है। आपकी जो वो इफेक्टिव सेगमेंटेशन के लिए पांच आपकी इसकी रिक्वायरमेंट्स हैं। द फर्स्ट वन इज मेजरेबल, देन एक्सेसिबल, देन सब्सटेंशियल, देन डिफरेंशिएबल, देन एक्शनेबल। अब सबसे पहला जो है मेजरेबल, इट मींस दैट योर सेगमेंट शुड बी मेजरेबल, कि उसको आप मेजर कर सके, मेजर इन अ सेंस ऑफ साइज, साइज ऑफ मार्केट के अतबार से आप उसको मेजर कर सके, कि आपकी इतनी जो वो बहुत ज्यादा भी उसका नहीं होना चाहिए रेंज,
कि वो मेजर ही ना की जा सके, आपकी सेगमेंटेशन, आपकी डिवीजन ऑफ दैट ग्रुप इतने साइज की होनी चाहिए कि आप उसको मेजर कर सकें। जैसे फॉर एग्जांपल आप जीडीपी को मेजर कर सकते हैं, जैसे आप जो वो ग्रोथ रेट को मेजर कर सकते हैं, आप कंपनी की ऊपर आ जाए तो कंपनी की सेल्स को मेजर कर सकते हैं, आप जो वो उसके नंबर ऑफ कस्टमर्स को मेजर कर सकते हैं। सो आपकी सेगमेंटेशन, जो भी आप सेगमेंट ग्रुप बना रहे हैं, दैट शुड बी मेजरेबल। दूसरी है जी एक्सेसिबल। एक्सेसिबल का मतलब होता है जहाँ जो रीचेबल हो, जो प्रैक्टिकल हो, जहां तक आप एक्सेस कर सकें, जहां तक आप अपनी डिस्ट्रीब्यूशन दे सकें। सो योर सेगमेंट शुड बी एक्सेसिबल, कि आप इतना उसको रखें जितना आप उसको एक्सेस कर सकें। द थर्ड वन इज सब्सटैंशियल। सब्सटैंशियल मीन प्रॉफिटेबल इनफ। इतनी छोटा भी साइज नहीं होना चाहिए आपके सेगमेंट्स का कि वो आपको लॉस करना स्टार्ट कर दें। सो दैट शुड बी प्रॉफिटेबल इनफ कि आप जो वो मार्केट को सर्व कर सकें और आप प्रॉफिट्स को भी जनरेट कर रहे हो। द फोर्थ वन इज डिफरेंशिएबल। डिफरेंशिएबल मीन्स कि वो डिफरेंट भी हो। जैसे आपने डिफरेंशिएशन वहां पे एक वहां पे स्ट्रेटजी भी पढ़ी थी कि यू हैव टू बी डिफरेंट फ्रॉम अदर्स। सो योर यहाँ पे डिफरेंशिएबल का मतलब क्या है कि योर सेगमेंट शुड बी डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर, कि एक दूसरे से अलग होने चाहिए कंप्लीटली। एंड द लास्ट वन इज एक्शनेबल। एक्शनेबल मीन्स डूएबल, परफॉर्मेबल, जो आप परफॉर्म कर सके। ऐसा ना हो कि आप सेगमेंट्स इतने बड़े या वसी बना दें कि आप उनको कर ना सके या प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल हो। सो प्रैक्टिकली पॉसिबल बनाने के लिए आपने जितनी भी स्ट्रेटजीज बनानी है या सेगमेंट्स सेगमेंटेशन बनानी है, दैट शुड बी एक्शनेबल, परफॉर्मेबल हो, डूएबल हो, वर्केबल हो। सो दीज आर द रिक्वायरमेंट्स ऑफ इफेक्टिव सेगमेंटेशन, के मेजरेबल होना चाहिए, एक्सेसिबल होना चाहिए, सब्सटैंशियल means profitable enough होना चाहिए, differentiable, and last one is actionable. So this was basically today's lecture, जिसके अंदर हमने आज जो वो discuss क्या किया, basically multiple segmentation की बात की, then इसी तरह जो वो segmentation of international markets की बात हमने की, then इसी तरह segmentation of business markets की बात हमने की, then इसी तरह requirements for the effective segmentation हमने discuss किया। ओवरऑल इस चैप्टर के अंदर हम मार्केट सेगमेंटेशन की अगर बात हम करें तो सेगमेंटेशन ऑफ कंज्यूमर मार्केट, सेगमेंटेशन ऑफ बिजनेस मार्केट्स एंड सेगमेंटेशन ऑफ इंटरनेशनल मार्केट्स हम जो वो डिस्कस कर चुके हैं।